हेलो फ्रेंड्स, मैं बड़जुड़ा एलसीडी एंड एलईडी सॉल्यूशन पॉइंट से बाप्पा बोल रहा हूँ। तो ये देखिए, ये मेरे पास एक तो सैमसंग का सेट आया है। इसका प्रॉब्लम देखिए, इसका प्रॉब्लम है नो साउंड का। ये देखा था वो आप लोगों को। ये देखिए, इसका वॉल्यूम मैंने फुल कर दिया और टीवी का वॉल्यूम भी फुल कर दिया। देखिए, इसमें पिक्चर तो सही आ रहा है, लेकिन ये नो साउंड में है। तो मैं आप लोगों को इस टीवी का मॉडल नंबर देखा देता हूँ। ये देखिए, इस टीवी का मॉडल नंबर देखिए, UA20H4003AR। तो ये इसलिए प्रॉब्लम ये हो रहा है, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए, मैंने टीवी पूरा खोल लिया। ये खोलने के बाद मैंने क्या देखा, देखिए, इसका जो साउंड आईसी है, ये साउंड आईसी टोटली बर्न हो चुका है। मैं आप लोगों को जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, इसका जो साउंड आईसी है, ये देखिए टोटली बर्न हो चुका है। इसका नंबर क्या है, NTP7414 का है। ठीक है, तो ये साउंड आईसी बर्न होने से ये सेट नो साउंड हो गया। तो ये प्रॉब्लम कैसे मैं सॉल्व करता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोग मेरा वीडियो एंड तक देखते रहिए, स्किप मत करिए, ठीक है। तो देखिए, मैंने ये जो ऑडियो आईसी है NTP7414 ये रिमूव कर दिया। रिमूव करने के बाद मैंने ये एक तो मैं नया आईसी लगा के देख लेता हूँ, ठीक है। तो उससे पहले मैं बोल देता हूँ, इसमें मैंने मॉड्यूल सेट किया था, ऑडियो मॉड्यूल सेट किया था। लेकिन क्या हुआ, ये जो डिजिटल आईसी है ना, ये आईसी आपको मॉड्यूल सेट करने से साउंड आएगा, लेकिन आपका वॉल्यूम में अप डाउन जो रिमोट है, टीवी का रिमोट, उसमें वॉल्यूम अप डाउन नहीं करेगा, ठीक है। मैं नया एक तो आईसी लगा के आप लोगों को देखा था, वो सेट मेरा ठीक होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। देखिए, ये जो मैंने एक तो नया वाला आईसी NTP7414 लगाया। आईसी लगाने के बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये जो पोर्शन बर्न हो गया था ना, ये यहाँ से ट्रैक ज्वाइन करके मैंने यहाँ ट्रैक बनाया, और ये दोनों पिन ट्रैक जो बर्न हो गया था उसमें ट्रैक मैंने बना दिया। तो मैंने नया आईसी इंस्टॉल कर दिया। नया आईसी इंस्टॉल कर दिया इसलिए क्योंकि मेरा ये आईसी जब रिमूव किया उसके बाद मैं पहले सोचा था एक तो ऑडियो मॉड्यूल लगा के मैं सेट रेडी कर दूंगा,
लेकिन इसका ऑडियो मॉड्यूल लगाने से मेरा जो टीवी का रिमोट है उसमें वॉल्यूम ज़ीरो करने से भी फुल साउंड हो जा रहा था। इसका मतलब है जो NTP 7414 IC है उसका जा क्लॉक और डाटा से यहाँ से ये IC से ही वॉल्यूम अप डाउन होता है। ठीक है, यहाँ अप डाउन होता है। और एक तो देखा देता हूँ आप लोगों को, ये जो दोनों कैपेसिटर है ये IC का ऑडियो इनपुट है, ये वाला और ये वाला, लेफ़्ट और राइट। तो ये IC से वॉल्यूम अप डाउन यही IC से होता है। एक बात ध्यान से सुनिए, कोई भी सैमसंग का जो ये वाला IC रहेगा ना उसमें आप मॉड्यूल लगाएगा तो आपका ऑडियो अप डाउन रिमोट से नहीं होगा। इसलिए मैंने ये IC लगा दिया और मैं आपको सेट ऑन करके दिखाता हूँ कि मेरा जो ऑडियो आया क्या नहीं और मेरा रिमोट से वॉल्यूम अप डाउन हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। देखिए, मैं टीवी को पलट देता हूँ और टीवी ऑन कर देता हूँ। देखिए, मैंने टीवी को ऑन कर दिया। उसके बाद इसका साउंड आप लोगों को देख रहे हैं, ये देखिए मेरा तो साउंड आ गया। ठीक है, और मैं रिमोट से अप डाउन वॉल्यूम अप डाउन करके दिखाता हूँ। ये देखिए वॉल्यूम डाउन हो रहा है, ज़ीरो हो गया। जब मॉड्यूल लगा रहा था तो ज़ीरो में भी साउंड आ रहा था। ये देखिए साउंड अप भी हो रहा है। तो ठीक है दोस्तों, इस तरह वीडियो नया नया पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और मेरा सभी वीडियो एंड तक देखें, क्योंकि आपको अच्छे तरह सब नॉलेज मिलेगा मेरा वीडियो देखने से। मैं कोई एडिट नहीं करता। ठीक है, जो काम किया मैंने पूरा की पूरा आपको दे दिया इस वीडियो में, कोई एडिट नहीं किया। थैंक यू सो मच एवरीवन।